હિંસક પરિસ્થિતિ સુરતના કાપડ ઉદ્યોગ માટે નેપાળમાં સૂટ સાડી કપડા અને ફેબ્રિક જેવા મોટા પ્રમાણમાં કપડાની નિકાસ થાય છે પરંતુ હાલની અસ્થિર પરિસ્થિતિ ને કારણે માલની ડિલિવરી બંધ થઈ ગઈ છે અને મોટા પ્રમાણમાં માલ ગોદાઉનમાં પડી રહ્યો છે વેપારીઓ પાસે से काफी कपड़े का व्यापार होता था नेपाल लगभग सालाना दो सौ करोड़ से ऊपर का कपड़ा जितने आंकड़े हमें मिले हैं सूरत से जाता था वहाँ पे जैसे राजनीतिक अस्थिरता जो अभी वहाँ पे जो दंगे फसाद हुए उसकी वजह से लगभग सौ करोड़ रुपये का पेमेंट सूरत का रुका है दिवाली सामने है वहाँ के सीजन की तैयारी भी लोगों ने कर रखी थी वो माल भी सूरत में लोगों के पास अटक गया और अभी जो स्थिति है उससे यहाँ पे माल क्योंकि लोगों को बना के रखा उसका पेमेंट चुकाना अपने सप्लायर को बाकी का पेमेंट चुकाना तो लोग कई बार प्रेशर में होते हैं मैं सभी लोगों से यही कहूँगा कि आप थोड़ा संयम रखें जल्दी स्थिति सामान्य होगी कोई भी चीज़ें बहुत लंबी नहीं रहती है uh, संयम रखेंगे और ये मैं भगवान से प्रार्थना भी करूँगा कि ये स्थितियाँ सामान्य हो क्योंकि भारत हमेशा शांति में विश्वास करता है और भारत के लोग भी हमेशा इस चीज़ में विश्वास करते हैं कि जल्दी ये स्थितियाँ सामान्य हो पुनः व्यापार चालू हो और लोग अपने व्यापार में वापस